So very good morning, class. Good morning, sir. Good morning. So let other people also join. Okay, so today we will be discussing the different kinds of loads, right? In particular, we will be discussing about the wind loads, right? On an RC structure or on a building. So today's lecture is going to be very important lecture in this second unit. Or basically, the types of load I have already discussed in the, I have already sent you the link in the classroom, Google Classroom, right? I have already sent the video link to you about the various types of loads. I hope you all have gone through that. And so then it will be in continuation with that lecture only. So I'll just briefly go through the types of loads and then I'll directly come to the wind load, which is which will be the main topic for today. So let me just share my screen to you all. Meanwhile, you can just mark your attendance also. So is this visible? This pie chart type of thing? This diagram is visible to you all? Yes, sir. Okay, so I will just very fast I will go through this because we have already discussed in that video these types of loads, right? So first is your like dead load. You all know this dead load, okay? So these are like seven types of loads here. So first is your dead load, which is given in 856 part one. Next one is your live load and imposed load, which is given in 875 part two. See, this is 875 part one and this is part two. And today we will be discussing the wind load, which is given in IS 875 part three, right? Another one is snow load, which is given in 875 IS 875 part four. Fifth one, here it is not visible. I guess it is your earthquake load, right? And then you have your shrinkage, creep and temperature effects, and then other forces effects. So these are various types of loads that act on the structure, right? So moving ahead, I'll just discuss a few of these in a very short time, I'll just show you this. So first of all, you already know about the dead loads. What are the dead loads? Dead load in the building, the weight of all the permanent constructions like floor, roofs, walls, partition walls, beam, column. So these all comprises your dead load, right? And it also includes your the self weight of the elements of this RC structures. Next one is your live load. Live load kya hota hai? Which are not steady, but keep on changing its position from time to time are called live loads. Example, like moving people, the person, and the cars, furniture, moving partitions, and all. Okay, so what will we call live load or imposed load? So, live load is one of the major load in the design. We always consider this live load, and it is a very important load. So, you can see here, this is a table shown here, the type of structure and the load that you can, live load that you can consider, right? So for residential building and hospitals, you can consider 2 km/m² offices and workplace 2.5, like banks 3, assembly halls 4 km/m² factory and stairs, balconies, you can consider it from 3 to 5 km/m². Right, so these are your live loads. You all are already aware of these loads. And next is wind load. Today we will be discussing this only. So in detail, I'll be telling you, but in short, you can just see here, wind load is considered in design of all tall buildings, right? So it is considered for all the buildings which have height greater than 10 meters,
10 meters of height, so you'll have to consider wind load, right? It depends upon the velocity of the wind and size, shape of building. Very obviously, velocity of wind is very important. Size, shape of a building is another factor for considering the wind load. इसके बाद आता है आपका design wind velocity और design wind speed. VZ is obtained by, this is the formula, okay? It is given in page number 8, IS 875 part 3. So you should note that we will be using IS 875 part 3, and that too the version is 2015, okay? The revised version is 2015. So we will be using this code for designing wind loads, for finding the wind loads. And this formula I'll explain while we will design this wind load, when we'll come briefly in this topic, okay? So design wind pressure is this, which is given in page number 12. Again, the code is same. So here you can see this diagram also. So here is this pressure and wind direction is coming on this building, right? So we'll discuss it in a while. Next type of load is your snow load. Snow load is basically उस जगहों पे कहाँ पे रहेंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्नो वगैरह रहती है, ठीक है? उस जगह पे इसको कंसीडर करना ज़रूरी हो जाता है, because it adds on to very very high loads, है ना? So we have to consider this load also. So actual load due to snow will depend upon the shape of the roof and capacity to retain the snow, of course. And snowfall is likely to be considered where it is likely to fall. So wherever there is snowfall in the place, you have to consider this snow load also. So it is exposed and expressed in Newton per meter square or kilometer per meter square. This is its unit, and it acts vertically downward, right? Minimum snowfall on roof can be found out by equation. This equation I have already discussed in the video. You can go through that video that I have sent you. Okay, so S equals to mu into S naught, where S is design snow load on plain area of roof, mu is coefficient, shape coefficient, and S naught is ground snow load. When the slope of ground is more than 60, then load is not to be considered, right? Whenever the slope, or say the slope of the roof is more than 60, then load is not considered. Okay, so you don't have to take the snow load if your slope is more than 60 degrees. Next type of load is your earthquake load. So earthquake loads also we will be discussing. After wind load, we will be discussing earthquake load, right? Because there are two important loads that we have to discuss in this unit. First one is your wind load, and another is your earthquake load. So we will be going through these two loads. So earthquake shock can cause movement of foundations of structures, right? So here it is shown in the diagram. So movement can cause destruction also, right? Earthquake causes shaking of ground in three directions, two horizontal directions, X and Y, and one vertical dimension, Z. So in all the three dimensions, X, Y, and Z, so it causes shaking of the ground, right? So earthquake loads calculation as per IS 1893-2002. Right? This is different IS code for earthquake loads. Right, so you can note this. This is IS code 1893-2002 for earthquake loads. Fine. So directly, I will be coming to today's topic, that is wind load. Okay. So wind load क्यों जरूरी हो जाता है consider करना? आप लोगों ने देखा होगा कई सारे ऐसे areas होते हैं जो coastal areas वगैरह रहते हैं, या फिर normally भी कई सारी ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पर wind speed बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है? और अगर उन जगहों पे if you build a tall structure like say 30 meters, 50 meters high and even more, है ना? तो जैसे आपने बहुत tall structures देखे होंगे, so you need to consider wind load also there. And it is very very important to consider the wind load, because if it is not considered, then it could be very dangerous for the structure, right? For the stability of the structure. So wind load on buildings as per IS 875 part 3 2015 revised edition. So this I have already told you, this IS 875 part 3. I'll just show you this IS code also, and I'll send you this soft copy for this IS code also, so that it is easy for you to to design from that code. So but for so I'll be going to the design steps, how to design. So first step is like design wind speed. So this is the same formula that I was showing you earlier, VZ or VD. See here I was showing you this one. So this is VZ or VD, right? VB, K1, K2, K3, and K4. So here I have written it.
directly can see through these notes. So first step is to find the design wind speed, right? So design wind speed is Vz or Vt. So it can be, you can write any, you can adopt anyone, Vz or Vd, whatever you like, okay? So it is design wind speed. So it is equals to Vb, K1, K2, K3, and K4. So this is given in page number 5. Sorry class, there was a power cut, so I'll have to connect with my phone. So these kinds of things, you know, happens in online classes every time. Whatever, am I audible? Is the connection fine now? Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you so much. Yeah. I'll just share my screen, okay? Okay, so I was discussing design wind speed, right? So this is given in, this formula is given in page number 5 of IS 875 part 3. So I have this code for you. I'll just show this code. So this is your code IS 857 part 3 2015. Yes, mechanical design loads other than earthquake for buildings and structures, right? So part 3 is for wind loads. It's written here, wind loads. Right, so I have to go to part page number 5. Okay, so this is your page number 5. Okay, so basic wind speed, and in this we have design wind speed Vz or Vd, whatever it is. Right, so this key, you can see that it is given here also Vz equals to Vb, K1, K2, K3, and K4. Right, so this is the same thing that I'm discussing here. So आप यहाँ से भी देख सकते हैं पेज नंबर 5 में ऑलरेडी फॉर्मूला गिवन है. सो फर्स्ट स्टेप इज टू फाइंड द डिजाइन विंड स्पीड. अब इसमें ये जो चीजें हैं ये क्या क्या है इसमें, वी बी बेसिक विंड स्पीड विच इज गिवन इन पेज नंबर 6 एंड पेज नंबर 51 एज वेल. ठीक है, के वन इज स्ट्रेस कोफिशियंट, के टू इज टेरेन कैटेगरी फैक्टर, के थ्री इज टोपोग्राफी फैक्टर, एंड के फोर इज इंपॉर्टेंस फैक्टर फॉर साइक्लोनिक रीजन. अब ये देखिए ये सारे के सारे जो चीजें हैं इसमें आपको हर एक फैक्टर या कोफिशिएंट जितने भी निकले हैं ये यू हैव टू फाइंड दिस डिजाइन विंड स्पीड. तो ये सब कुछ कोड में अलग अलग पेजेस पे गिवन. आई हैव ऑलरेडी मेंशन दिस पेजेस हियर. सो व्हेन वी विल डू द डिजाइन तो आपको वो ज्यादा ईजी हो जाएगा. बट आई विल गो थ्रू ऑल द पेजेस जो जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं सो दैट यू नो दैट दीज थिंग्स एग्जिस्ट देयर इन द हाई स्कूल, राइट. सो ये मैं आपको दिखा चुका हूँ. वीजेड का फॉर्मूला इज इन पेज नंबर 5 and basic wind speed is given in page number 6 or page number 51. Yeah. So page number 6. So this is like your basic wind speed. ये देखिए आप लोगों को इसमें given है. ये आपका आपको अगर दिख रहा हो तो ये map एक आपका है, map of India, right? ठीक है, इसके हिसाब से भी आप लोग basic wind speed निकाल सकते हैं. देखिए ये color scheme given है यहाँ पे, अलग अलग colors given है
उस कलर कोडिंग को देख के आप यहाँ पर से निकाल सकते हैं बेसिक विंड स्पीड बी बी जो हमारा है वो कितना होगा 55, 50, 47, 44, 39, 33, whatever, है ना, इस मैप को देख के आप निकाल सकते हो। लेकिन इसके अलावा कुछ कुछ सिटीज ऐसी हैं जो इम्पोर्टेंट सिटीज हैं, वो इन्होंने पेज नंबर 55 पे गिवन है, आपको सॉरी पेज नंबर 51 पे गिवन है, अपेंडिक्स ए। सो आई विल टेक यू देयर, अपेंडिक्स ए पेज नंबर 51। ओके हियर इट इज दिस वन। ठीक है, अगर आप ये देखोगे तो बेसिक विंड स्पीड एट 10 मीटर हाइट फॉर सम इम्पोर्टेंट सिटीज और टाउन्स, सो इट इज गिवन फॉर सम इम्पोर्टेंट सिटीज लाइक यू कैन सी हियर आगरा, अहमदाबाद, बरेली एंड यू नो कलकत्ता, दिल्ली। तो अगर हम लोग अपना इधर का देखें तो हमारा सबसे नजदीक पड़ेगा, आई होप वी हैव मे बी देहरादून। यस देहरादून, देखिए देहरादून के लिए विंड जो बेसिक विंड स्पीड है वो कितनी दे रखी है 47। ठीक है, तो बेसिक विंड स्पीड इट इज इन मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो देहरादून के लिए जब हम डिजाइन करेंगे तो हम लोग 47 मीटर पर सेकंड लेंगे वी बी। ठीक है, तो ये जो वी बी हो जाएगा बेसिक विंड स्पीड, इट विल बी 47 फॉर देहरादून। ठीक है, तो वी बी फाइंड आउट हो गया। उसी तरीके से के वन है, के वन क्या है, रिस्क कोफिशिएंट है, दिस इज गिवन नंबर गिवन इन पेज टू ऑफ पेज टेबल नंबर वन ऑफ पेज टू। अब इसमें मैं आपको ले चलता हूँ के वन आप कैसे फाइंड करेंगे, विल गो टू पेज नंबर टू। No, I think this is given in, that is written wrong. It's given in table number one. So this is your risk coefficient. Here you can see it clearly, risk coefficient for different classes of structure in different wind speed zones. अब देखिए इसको find out करने के लिए कैसे कर सकते हैं आप लोग, मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आप लोग को दिख जाए। I hope आप clear दिखेगा आप लोगों को। ठीक है, so this is your K1. ठीक है, K1 को आप लोगों को फाइंड करना है। इस पे क्या चीज गिवन है, क्लास ऑफ स्ट्रक्चर्स गिवन है, सो ऑल जनरल बिल्डिंग्स एंड स्ट्रक्चर्स के लिए और उसकी डिजाइन लाइफ गिवन है। और फैक्टर देखिए, K1 डिपेंड्स अपॉन मीटर पर सेकंड बेसिक विंड स्पीड। जैसे अभी हमने देहरादून के लिए देखा था तो 44 था, ये 47 था, है ना, 47 था। और मैं किसी स्ट्रक्चर को 100 साल के लिए डिजाइन कर रहा हूँ तो मुझे K1 कितना लेना पड़ेगा, 47 की कॉरस्पॉन्डिंग ये वैल्यू लेनी पड़ेगी 100 ईयर्स के, तो 1.07 लेनी पड़ेगी। उसी तरीके से मान लीजिए किसी जगह पे विंड स्पीड बेसिक विंड स्पीड 44 है और मैं 25 ईयर्स के लिए डिजाइन कर रहा हूँ, सो इट विल बी 0.91, राइट। सो व्हाट इफ आई एम डिजाइनिंग फॉर लाइक से 75 ईयर्स, अगर 75 ईयर्स के लिए है तो क्या करोगे आप, इन दोनों के इंटरपोलेट कर लोगे। ठीक है, लीनियर इंटरपोलेशन के थ्रू आप इन दोनों के बीच की वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर 50 और 100 के बीच की वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हो, राइट, 75 के लिए। सो दैट यू कैन डू, यहाँ से आप लोगों को पता चल जाएगा। ठीक है, तो के वन भी यहाँ से निकल आएगा, ये गिवन है पेज नंबर 7 पे, टेबल वन पेज नंबर 7। ठीक है, वहां पर मैंने गलत लिखा हुआ है, उसको हम करेक्ट कर लेंगे। दिस इज पेज नंबर 7 टेबल वन। ओके, सो दिस इज इन पेज नंबर 7 टेबल वन। एंड के टू इज योर टेरेन कैटेगरी फैक्टर। अब टेरेन ये इंपॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है, के टू दिस इज गिवन इन टेबल नंबर 2, लेट अस सी टेबल नंबर 2 डायरेक्टली, गो टू टेबल नंबर 2। ठीक है, ये आपको दिख रहा है फैक्टर ऑब्टेंड डिजाइन विद स्पीड वेरिएशन विद हाइट इन डिफरेंट टेरेन्स। सो दिस इज योर टेरेन एंड हाइट मल्टीप्लाई के टू, देखिए के टू लिखा है यहाँ पर, के टू आपका डिपेंड करेगा हाइट ऑफ द बिल्डिंग पे। तो ये देखिए मैंने बताया था 10 मीटर से ऊपर की बिल्डिंग पे आप विंड लोड लेते हैं तो 10, 15, 20 मीटर, 30 एक्सपोज ओपन टेरेन विथ फ्यू और नो ऑब्स्ट्रक्शन। ठीक है, तो कैटेगरी वन इस तरह की कैटेगरी आएगी, मैं आपको और दिखा देता हूँ, इसमें शो कर देता हूँ। बेसिकली दिस इज 5 इज नंबर 6 एंड दिस इज 7। ठीक है, उसी तरीके से देखिए कैटेगरी 2 कहाँ पर मिस हो रहा है, दिस मिनट,
So category one is here, five, and this is I don't know if one page is missing here, but ठीक है कैटेगरी टू भी मैं आप फ्यूचर में आप लोगों को उसको क्लियरली बता दूंगा, बट आपके कोर्ट में होगा मेरे को लगता है इसमें पेज मिस हो गया शायद। कैटेगरी थ्री में देखिए क्या, टेरेन विद न्यूमरस क्लोजली स्पेस ऑब्स्ट्रक्शन हैविंग द साइज ऑफ बिल्डिंग स्ट्रक्चर अप टू 10 मीटर इन हाइट, ठीक है, तो ये इस तरीके से और विदाउट अ फ्यू आइसोलेटेड टॉल स्ट्रक्चर्स, तो इन तरीके की कैटेगरीज को आप सिलेक्ट कर सकते हो अगर गिवन नहीं है क्वेश्चन में। एंड सी कैटेगरी नंबर कैटेगरी फोर इज योर टेरेन विद न्यूमरस लार्ज हाई क्लोजली स्पेस ऑब्स्ट्रक्शन, जो बहुत आसपास में हो टेरेन में जो बिल्डिंग आसपास में हो, द इक्विवेलेंट ऑफ एरोडायनामिक रफनेस हाइट इज गिवन दिस फॉर दिस टेरेन इज 2 मीटर। सो टेरेन विद न्यूमरस लार्ज हाईली क्लोज स्पेसली ऑब्स्ट्रक्शन, यहाँ पर बहुत सारे बहुत लार्ज और हाईली क्लोज क्लोज स्पेस में होंगे जहां पर बिल्डिंग्स, वहां पर आप कैटेगरी फोर पे लोगे, ठीक है। सो ये आप लोगों का है कैटेगरी, आप यहां से भी डिसाइड कर सकते हो। सो जनरली कैटेगरी आप लोगों क्वेश्चन में दी होती है कि 1, 2, 3 या 4 कैटेगरी कौन सी कैटेगरी के लिए आप करोगे, ठीक है, ये आपको जनरली क्वेश्चन में मेंशन होगा। सो के टू आप कैसे निकाल सकते हो, तो डिफरेंट डिफरेंट हाइट पे आप निकाल सकते हो के वन, अगर मान लीजिए वी आर इफ वी आर डिजाइनिंग फॉर कैटेगरी थ्री तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 0.91, फिर 15 मीटर की हाइट पे 0.97। तो आपको पता है जैसे जैसे हाइट बढ़ती रहती है विंड का इम्पैक्ट बढ़ता रहता है, ठीक है, तो आप देखिएगा विंड का इम्पैक्ट जैसे जैसे बढ़ रहा है तो ये वैल्यूज भी आपकी बढ़ती जा रही है K2 की, है ना, तो ये उसी तरीके से वैल्यूज आगे बढ़ते जा रही है, राइट। तो ये आपका हो गया K2 की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। तो आपको आपको इसमें इंपॉर्टेंट है होगा कि कैटेगरी पता जरूर होनी पड़ेगी, ठीक, कौन सी कैटेगरी के लिए आप डिजाइन करो, कितने मीटर हाइट पर कर रहे हो वो आप यहाँ से निकाल सकते हो। मान लीजिए आपका कोई फ्लोर आ रहा है 10 मीटर पे, कुछ आ रहा है 15 मीटर पे, 20 मीटर पे, ठीक है, तो अलग अलग हाइट पे अलग अलग जगहों पे आपको K2 की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। सेम नेक्स्ट इज टोपोग्राफी फैक्टर, ये भी पेज नंबर 8 पे दिया हुआ है एंड अपेंडिक्स सी में भी गिवन है। ये टोपोग्राफी फैक्टर आप देख लीजिए इसमें कहाँ पर गिवन है, दिस इज K3 टोपोग्राफी फैक्टर, ठीक है, तो ये जो टोपोग्राफी फैक्टर है आपका ये आप लोग देखेंगे इसमें टोपोग्राफी का बेसिकली क्या है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें दो चीजें गिवन है, K3 में भी टेकन टू इज इक्विवेलेंट वन इफ द विंड स्लोप थीटा इज मोर देन अबाउट 3 डिग्री, ठीक है, अगर जो थीटा है विंड का जो स्लोप है अपविंड स्लोप जो है वो इज ग्रेटर देन 3 डिग्री, इफ इट इज ग्रेटर देन 3 डिग्री, ठीक है, तो आपको K3 की वैल्यू देनी है 1, ठीक है, यहाँ पर 6.3.3.1 पे गिवन है तो आपको 1 लेनी है। तो एंड द वैल्यू ऑफ K3 इज कंफाइंड इन द रेंज ऑफ 1 to 1.36 फॉर स्लोप मोर देन 3 डिग्री, अगर 3 डिग्री से ज्यादा का है स्लोप, सॉरी इफ स्लोप इज लेस देन 3 डिग्री तो आपको 1 वैल्यू लेनी है, और अगर ज्यादा है 3 डिग्री से ज्यादा का स्लोप है तो 1 से 3.6 के बीच में आपको कंसिडर करना, ठीक है, और वैल्यू फॉर द वैल्यू ऑफ K3 फॉर वैल्यूज मोर देन 1 इज गिवन इन एनेक्सर 3, अगर ये ग्रेटर देन 3 डिग्री वाला केस आया तो आपको एनेक्सर सी पे जाना है, ठीक है, एनेक्सर सी पे मैं आपको ले चलता हूँ। सो ये नीचे होगा एनेक्सर ई, ठीक है, ये है आपका देखिए एनेक्सर सी पे K3 फैक्टर, फॉर K3 फैक्टर निकालने के लिए यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है, ठीक है, तो ये देखिए टोपोग्राफी फैक्टर K3, तो K3 निकालने के लिए इफ योर स्लोप इज क्लास जस्ट मिनट आई जस्ट ओके, तो टोपोग्राफी फैक्टर जो है वो क्या है इसमें क्लास एम आई ऑडिबल, क्या आपको आवाज आ गई, मे बी कनेक्शन दोबारा से लाइट आ गई है तो कनेक्शन चेंज ना हो गया, तो आपको आवाज आ रही है ना यहाँ पे, यस सर, हाँ विजिबल है स्क्रीन वगैरह, ठीक है, तो आप इसमें देख लीजिए अगर आपका जो K3 की वैल्यू निकालने के लिए आपको फिर ये वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा K3 = 1 + C S0, ठीक है, तो ये C की वैल्यू गिवन है डिपेंडिंग अपॉन द स्लोप, डिग्रीज पे स्लोप गिवन है 3 डिग्री से ऊपर के स्लोप पे है, ठीक है, तो इस ये वाला फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा ग्रेटर देन 3 डिग्री, और अगर लेस देन 3 डिग्रीज है तो उसकी K की वैल्यू 1 थी, ठीक है, वो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं उसमें, ये देखिए इस तरीके का स्लोप है QS जो गिवन है, विंड स्लोप ये है, ये
आपको एंगल गिवन है, तो आप इसके अकॉर्डिंगली देख सकते हो। आपको क्वेश्चन में बताया होगा कि अपवर्ड स्लोप कितने का है, अगर वो ग्रेटर देन 3 का है तो ये वाला फॉर्मूला आप यूज करके निकालेंगे, अगर वो लेस देन 3 है तो आप डायरेक्टली K3 की वैल्यू कितनी ले लेंगे, 1 ले लेंगे, सिंपल। ठीक है, उसी तरीके से आपका फोर्थ आता है इंपॉर्टेंस फैक्टर फॉर साइक्लोन रीजन, तो ये गिवन है आपका 9th पेज में, तो ये साइक्लोन रीजन वाला है, देख लेते हैं इसको भी। यहाँ पर ये देखिए, ये मेंशन है आपका K4, ठीक है, ये टेबल आप देख सकते हैं। बेसिकली मैं पूरा इसके थ्रू जा नहीं रहा हूँ, आप इसको रीड आउट कर सकते हैं, मैं डायरेक्टली आपको वैल्यूज पे ले जा रहा हूँ। स्ट्रक्चर ऑफ पोस्ट साइक्लोन इंपॉर्टेंस फॉर इमरजेंसी सर्विसेज सच एज साइक्लोन शेल्टर्स, हॉस्पिटल, स्कूल्स, तो इसके लिए आप लेंगे K4 1.3, ठीक है, जहाँ पर बहुत साइक्लोनिक आपका साइक्लोन का इम्पैक्ट हो सकता है, उसके लिए आपको K4 की वैल्यू 1.3 लेनी है, ठीक है। और इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर अगर आप बना रहे हैं तो उसमें आपको 1.15 की वैल्यू लेनी है, K4 की वैल्यू, और अदर स्ट्रक्चर्स, अगर इन दोनों में से कुछ भी नहीं, ना तो इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है ना ही वो पोस्ट साइक्लोन इंपोर्टेंस वाली स्ट्रक्चर है, मतलब साइक्लोन जोन पर नहीं आता है, तो वो आपको फिर 1 लेना पड़ेगा K4 की वैल्यू, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मेरे ख्याल से चारों वैल्यूज आप लोगों को पता चल गई है, K1 VB, ठीक है, K1 K2 K3 एंड K4, ठीक है, ये अलग अलग पेजेस में गिवन है, यहाँ पर मेंशन है, आप लोग देख सकते हैं। अभी तो मैंने सब कोड्स आपको दिखाया है, जब हम लोग डिजाइन करेंगे इसको, एक क्वेश्चन एक न्यूमेरिकल में भी हम लोग सॉल्व करेंगे, तो देन यू अंडरस्टैंडिंग इट वेरी क्लियरली कि कैसे हम लोगों को कोड से वो वैल्यूज लेनी, ठीक है। ये तो सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ कि कहाँ से आपको कोड में मिलेगा। ओके, सो नेक्स्ट इज योर स्टेप 2, दैट इज डिजाइन विंड प्रेशर, PD, ठीक है। पी डी निकालने के लिए आपको पहले PZ निकालना पड़ेगा, जो कि विंड प्रेशर एट हाइट से, जेड इज इन हाइट, ठीक है, तो किस हाइट पे विंड प्रेशर कितना है वो आपको निकालना पड़ेगा। ये प्रेशर है तो न्यूटन मीटर स्क्वायर में होगा ऑफकोर्स, और VZ जो है वो डिजाइन विंड स्पीड एट हाइट जेड इन मीटर पर सेकंड, तो VZ आप यहाँ से निकालोगे, ये ऑलरेडी हमने निकाला है VZ, तो PZ निकालने के लिए क्या है, विंड प्रेशर सिंपल 0.6 ऑफ VZ का स्क्वायर, ठीक है। सो दिस इज गिवन इन क्लॉज 7.2 पेज नंबर 9, तो सेम पेज पे है क्लॉज 7.2, ये देखिए डिजाइन विंड प्रेशर फॉर्मूला इज गिवन, PZ इक्वल्स टू 0.76 VZ स्क्वायर, ठीक है, ये सब कुछ आपको गिवन है। तो एक्चुअली हम लोगों को निकालना क्या है, डिजाइन विंड प्रेशर PD निकालना है हम लोगों को, ये देखिए PD निकालना है, ठीक है, डिजाइन विंड प्रेशर इज PD, सो PD निकालने का फॉर्मूला क्या है, KD KA KC PZ, ये अब अलग टर्म्स आ गए हैं, देखिए अलग फैक्टर्स आ गए हैं इसमें, ये भी सेम पेज पे गिवन है आपका, PD इक्वल्स टू ये देखिए KD KA KC PZ। सो KD क्या है, विंड डायरेक्शन फैक्टर, एवरेजिंग फैक्टर, कॉम्बिनेशन फैक्टर, ठीक है, ये सारी चीजें आपको ऑलरेडी गिवन है इसमें, वो भी मैंने लिखा है यहाँ पर, विंड डायरेक्शन फैक्टर दिस इज गिवन इन क्लॉज 7.2.1, एरिया एवरेजिंग फैक्टर 7.2.2, और KC कॉम्बिनेशन फैक्टर 7.3.3, और PZ जो है वो यहाँ से मिल जाएगा आपको, PZ ये भी आप रख लोगे, तो इसके इसके थ्रू आपको मिल जाएगी डिजाइन विंड प्रेशर, ऑफ कोर्स ये भी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में होगा बिकॉज इट इज प्रेशर, तो आपको इसमें PZ ऑलरेडी पता है, आपको जो नहीं पता है वो है KD KA और KC, तो KD आप कहाँ से निकालोगे, 7.2.1, सो आई विल टेक यू टू 7.2.1 क्लॉज फॉर KD, ये है देखिए विंड डायरेक्शनलिटी फैक्टर KD, तो इसको आपको निकालने का तरीका इसमें गिवन है। सो इसमें एक चीज आप ध्यान रखिएगा, विंड डायरेक्शन स्पेसिफिक फॉर बिल्डिंग सॉलिड साइन, ओपनिंग साइंस, फ्रेमवर्क, ट्रस टावर, ट्राइंगुलर, स्क्वायर और रेक्टेंगल है, उसके लिए फैक्टर आपको कितना देना है, 0.09। सो आपका जो KD की वैल्यू है, KD की वैल्यू जो आपको लेनी पड़ेगी वो आपको लेनी पड़ेगी 0.90, ठीक है, मे बी यूज ऑन द डिजाइन विंड प्रेशर फॉर सर्कुलर, अगर रेक्टेंगुलर स्क्वायर या फिर कुछ भी ट्राइंगुलर टाइप की आपकी बिल्डिंग है तो आपको 0.9 लेना है KD की वैल्यू, और अगर वो सर्कुलर या फिर नॉन नियर सर्कुलर है, मतलब ऑलमोस्ट सर्कुलर टाइप की, तो आपको वो वैल्यू को 1 ले लेना है, KD की वैल्यू 1 ले लेनी है, ठीक है। फॉर द साइक्लोन अफेक्टेड रीजन ऑल्सो द फैक्टर KD शेल बी टेकन एज 1, तो जनरली आपको साइक्लोन अफेक्टेड एरिया है तो वहां पर भी KD की वैल्यू आपको 1 लेनी पड़ेगी, ऑलरेडी की फन, ठीक है, तो KD यहां से निकल आएगा आपका। नेक्स्ट इज योर KA,
एरिया एवरेजिंग फैक्टर 7.2.2 क्लॉज पे है। देखिए ये है एरिया एवरेजिंग फैक्टर। अब इसको निकालने के लिए एरिया एवरेजिंग फैक्टर के लिए इसमें एक चीज गिवन है, ट्रिब्यूटरी एरिया। ट्रिब्यूटरी एरिया क्या है आपका, जो कॉलम से कॉलम के बीच की सेंटर की डिस्टेंस होगी ना, दो कॉलम्स के बीच की जो डिस्टेंस होगी वही आपका बे एरिया कहलाएगा और वो आपका ट्रिब्यूटरी एरिया में आएगा। ठीक है, मतलब उस बे एरिया को आप मल्टीप्लाई करोगे, लेटर से इस डायरेक्शन में 5 मीटर है, इस डायरेक्शन में 5 मीटर है, तो 5 × 5 भी 25 हो जाएगा, 25 मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो इस तरीके से आप निकाल लोगे। सो इस एरिया पे डिपेंड करेगा, ट्रिब्यूटरी एरिया पे। तो इसमें वैल्यूज गिवन है, देखिए के ए की वैल्यू हो जाएगी फॉर लेस देन 10 मीटर स्क्वायर 1 हो जाएगी, 25 मीटर स्क्वायर के लिए 0.9 हो जाएगी, और लाइक ग्रेटर देन 100 के लिए हो जाएगी 0.8। अगेन अगर वो मान लीजिए वो मीटर स्क्वायर में वैल्यू आ गई 75, सो यू हैव टू डू लीनियर इंटरपोलेशन। ठीक है, किसी भी चीज के बीच में आ गई तो आप लीनियर इंटरपोलेशन से उसके बीच की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते। सो दिस इज योर के ए। ठीक है, सेकेंड टर्म भी आपको निकल आया के ए। नाउ थर्ड इज योर के सी, कॉम्बिनेशन फैक्टर। ये गिवन है आपका 7.3.313, 7.3.313। दिस इज योर 1.113, ये देखिए गिवन है 7.3.313। ठीक है, तो केसी की वैल्यू आपको कैसे लेनी है, व्हेन टेकिंग द कंबाइंड इफेक्ट ऑफ विंड लोड ऑन द फ्रेम रिडक्शन फैक्टर ऑफ केसी 0.90 मे बी यूज्ड ओवर द बिल्डिंग। ठीक है, तो आपको केसी की वैल्यू इसमें ऑलरेडी गिवन है 0.90। व्हेन रूफ इज सब्जेक्टेड टू प्रेशर ऑफ इंटरनल प्रेशर इज सेक्शन और वाइस वर्सा। ठीक है, तो आप इसमें देख सकते हो कि केसी की वैल्यू आपकी आ गई 0.90। इस वाले से आप लोग केसी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन फैक्टर यू विल फाइंड फ्रॉम दिस। ये तीनों आपने फाइंड आउट कर लिए, इससे रिलेटेड कुछ ये डायग्राम्स वगैरह यहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक है, अलग अलग शेप के लिए दिए हुए हैं, बट चलो मैं अभी आप लोगों को इसको बता दूंगा। फिलहाल आप लोग ये देखिए जो हमारे डिजाइन में है। सो दिस इज गिवन पेज नंबर 16, क्लॉज आपको मैंने दिखा दिया, केसी की वैल्यू 0.9 लेनी है आप लोगों को। ठीक है, तो आपको ये सारे फैक्टर्स पता चल गए, पीडी आपको निकल जाएगा। ठीक है, विंड प्रेशर आपको निकल आएगा, डिजाइन विंड प्रेशर स्टेप टू में निकल आएगा। नाउ स्टेप थ्री विल बी टू फाइंड द डिजाइन विंड फोर्स। ठीक है, अब आप लोगों को नेक्स्ट क्या फाइंड करना है, डिजाइन विंड फोर्स। तो एफ है ये, और ये गिवन है आपको पेज नंबर 32 पे। तो फोर्स आपको निकालना है, फोर्स ऑफ कोर्स एरिया इनटू दिस पीडी, पीडी हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, मतलब एरिया इनटू प्रेशर करेंगे तो फोर्स निकल आएगा, उसके संग में सीएफ फोर्स कोफिशिएंट एक फैक्टर गिवन है आपको। ठीक है, तो ये चीज हम लोगों को फाइंड करनी है। पीडी आप लोगों को ऊपर से निकल आएगा, ये वाले फॉर्मूले से पीडी निकल आएगा, ये दो चीज आपको फाइंड करनी पड़ेगी। सो दिस इज दिस फॉर्मूला इज गिवन इन योर पेज नंबर 32। यहाँ पर चलते पेज नंबर 32 पे। ठीक है, ये देख लीजिए, ये फॉर्मूला आपको गिवन है। ठीक है, तो विंड लोड कितना है, एफ इक्वल्स टू सी एफ एई इंटू पी डी। तो पी डी आप लोगों का निकल जाएगा ऑलरेडी, एई और सी एफ आपको निकालना पड़ेगा। ठीक है, एई और सी एफ कैसे निकाल सकते हैं, सो सी एफ इज योर फोर्स कोफिशियंट, ए इज योर इफेक्टिव फ्रंटल एरिया। ठीक है, ये तो आपको पेज नंबर 9 स्टेप 2 पे है ही, डिजाइन विंड प्रेशर अभी हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग ये देख लेते हैं कि हाउ टू फाइंड द फोर्स कोफिशिएंट, मतलब सी एफ कैसे निकालेंगे। दिस इज गिवन इन पेज नंबर 35, 40, 41 और 56, अलग अलग पेजेस पे गिवन है। ठीक है, तो सी एफ कुछ इस तरीके से गिवन है, आप लोग देख लीजिएगा। सी एफ मैं आपको पहले यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर कोड में देना आई शुड बी देयर। सो फॉर फाइंडिंग सी एफ फोर्स कोफिशिएंट यू विल हैव टू गो टू पेज नंबर 35, आई स्कोर 875। इसमें आप देखिए, इसमें दो तरीके के दो इसमें दो पार्ट दिए हैं। एक पार्ट है विंड एक्टिंग ऑन आरसीसी बिल्डिंग, अगर विंड जो है आरसीसी बिल्डिंग में लग रहा है, और दूसरा पार्ट है विंड इज एक्टिंग ऑन वाटर टैंक। तो ये दो अलग अलग केसेस हैं। ठीक है, दोनों के लिए अलग अलग सी एफ है, फोर्स कोफिशिएंट जो है आरसीसी बिल्डिंग के लिए अलग है, वाटर टैंक के लिए अलग है। तो वाटर टैंक बेसिकली क्या है, जो ओवर हेड वाटर टैंक आपने देखे होंगे है ना, काफी हाइट पे वो रहते हैं, तो उस केस के लिए है। उसमें अगर विंड विंड का इफेक्ट आपको लेना है तो कैसे नहीं। सो अगर विंड इज एक्टिंग ऑन आरसीसी बिल्डिंग, तो इसमें दो चीज देखनी है, एच बाई बी इज लेस देन 1 और एच बाई बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1। ठीक है, और एच बाई बी क्या है, डायमेंशन है,
मैं आपको डायग्राम के थ्रू दिखाऊंगा। सो दिस इज गिवन इन ग्राफ 4A एंड 4B, ठीक है, 4A 4B पे गिवन है, और ये विंड एक्टिव ऑन वाटर टैंक, ये जो फॉर्मूला गिवन है आपको पेज 40, 41 और 56 पे गिवन है, हम लोग ये देख सकते हैं। तो पेज 35 पे हम लोग पहले ग्राफ 4A एंड 4B चेक कर लेते हैं, उसमें क्या गिवन है। पेज नंबर 35, ओके, सो देखिए जो मैंने आपको बताया था आरसीसी बिल्डिंग के लिए, ये वाला देखिए 4A, वैल्यू ऑफ सी एफ वर्सेस ए बाई बी फॉर एच बाई बी ग्रेटर देन वन। ये देखिए सेम केस है, फॉर एच बाई बी ग्रेटर देन वन यू हैव टू यूज ग्राफ 4A, ठीक है, और एच बाई बी लेस देन वन के लिए 4B यूज करना आपको, तो आप दोनों देख लेंगे यहाँ पर। सो फॉर एच बाई बी ग्रेटर देन वन यू हैव टू यूज दिस ग्राफ, ठीक है, सी एफ की वैल्यू निकालने के लिए। अब देखिए एच बाई बी क्या था, मान लीजिए प्लान है, बिल्डिंग का प्लान है, प्लान क्या होता है, जो टॉप व्यू होता है, ठीक है, उसकी डायमेंशन है ए बाई बी, सो दिस इज वन डायमेंशन एंड दिस इज अनदर डायमेंशन ए बाई बी, और विंड की डायरेक्शन ये है जो लॉन्गर वाली साइड पर उस पर, ठीक है, ये प्लान है, मतलब ये टॉप व्यू है, ये रूफ दिख रही है, ये समझ लीजिए, ठीक है, और एलिवेशन क्या होता है आपका, जो उसकी हाइट दिख रही है बिल्डिंग की, सो दिस इज वन डायमेंशन, ये वाली डायमेंशन ए, और ये हाइट जो है एच है, ठीक है, सो एलिवेशन यहाँ पर से आपको शो हो रहा है। तो आपको जो रेशियो निकालना है किसका निकालना है, एच बाई बी का निकालना है, तो एच इज दिस डायमेंशन और बी इज दिस डायमेंशन, मतलब एक एलिवेशन की डायमेंशन है और एक प्लान की डायमेंशन है, तो एच बाई बी आप निकालेंगे, अगर वो ग्रेटर देन वन आता है तो आपको ये वाला ग्राफ यूज करना है, ठीक है, यहाँ यहाँ से आप सी एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं। सो एच बाई बी ग्रेटर देन वन आ गया, मान लीजिए वन आ गया, टू आ गया, थ्री आ गया, फाइव, टेन, ट्वेंटी, ठीक है, ये अलग अलग टाइप के हैं, अलग अलग ग्राफ्स हैं, तो इसकी कॉरेस्पॉन्डिंग देख लेंगे आप। सो लेट अस से अगर आपका एच बाई बी आ गया आपका, सॉरी सॉरी रियली सॉरी, एच बाई बी तो आपको ग्रेटर देन वन के लिए आपको ये ग्राफ यूज करना है। अनदर थिंग यू हैव टू चेक फॉर ए बाई बी, ए बाई बी क्या है, दिस ए एंड बी, ओके, सो ए इज योर दिस डायमेंशन एंड बी इज दिस, तो ए बाई बी आप करके देखेंगे उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो वैल्यू आ रही है, लेट अस से अगर वन आ रही है, ठीक है, सो लेट अस से इफ वन आ रही है ए बाई बी की वैल्यू, तो आप ये वाला पॉइंट लेंगे और एच बाई बी आपका है वन वाला ग्राफ, आप देख लीजिए ग्रेटर देन वन में आप वन भी हो सकता है, टू, थ्री, फोर, फाइव, टेन, ट्वेंटी, अलग अलग ग्राफ्स दिए, कोई भी हो सकता है इसके ऊपर जो भी वैल्यू आएगी। सो लेट अस से हमारा वन आ रहा है, एच बाई बी इज इक्वल टू वन, तो वन पे वन की वैल्यू हम देखेंगे इस वाले ग्राफ में, ठीक है, ये वाला ग्राफ है, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग आप देखोगे तो 1.0 और 1.5 के बीच में समथिंग 1.25 का राउंड आ रहा है यहाँ कहीं पर सेंटर, ठीक है, तो आपकी सी एफ की वैल्यू 1.25 आ जाएगी, आपको ग्राफ यूज करना पड़ेगा। उसी तरीके से मान लीजिए एच बाई बी की वैल्यू आपकी 3 आ जाती है, 3 के लिए आपका सेकंड वाला ग्राफ है, ये वाला ग्राफ आपका जो, ठीक है, और मान लीजिए ए बाई बी की वैल्यू आपकी 2 आ जाती है, सो 2 के कॉरेस्पॉन्डिंग आप इस ग्राफ को देखिएगा ऐसे यहाँ तक का, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो वैल्यू होगी यहाँ तक का देख लीजिए इस तरीके से आप बनाएंगे, ठीक है, ये अब थोड़ी सीधी आप लेंगे तो आप यहाँ से देख सकते हैं कितना आएगा, करीब 1.1 और 1.15 अराउंड ऐसे कुछ आ जाएगा, ठीक है, तो आप इसके कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज ले सकते हैं। सो दिस इज फॉर एच बाई बी ग्रेटर देन वन, और दूसरा केस मैंने बताया था एच बाई बी लेस देन वन, अगर एच बाई बी किसी भी तरीके से लेस देन वन आता है तो ये भी ए बाई बी की वैल्यू पे डिपेंड करेगा, अगेन आप लोग देख सकते हैं एच बाई बी 1/2 एंड 1/4, मतलब लेस देन वन के लिए आई है, एक ग्राफ ये गिवन है, एक ग्राफ ये गिवन है, सो ए बाई बी मान लीजिए आपको 1.5 आता है और ये ग्राफ आपको ये वाला है 1/2 वाला, सो आप इसकी कॉरेस्पॉन्डिंग 1.5 की कॉरेस्पॉन्डिंग सी एफ की वैल्यू देख लेंगे यहाँ से यहाँ तक जो भी आएगी, ठीक है, यहाँ से आप इस ग्राफ से सी एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो ये पूरी प्रोसीजर आपको करनी पड़ेगी सी एफ के निकालने के लिए, ठीक है, फोर्स कोफिशिएंट निकालने के लिए। उसी तरीके से वाटर टैंक का गिवन है, अगर आप वाटर टैंक का देखना चाहें तो आपको 40, 41, 56, 40, 41 ये आगे गिवन है आपको वाटर टैंक का, ठीक है, ये आपको गिवन देखिए सर्कुलर सिलेंड्रिकल सब क्रिटिकल फ्लो सुपर क्रिटिकल फ्लो, ये आपका रेनॉल्ड्स नंबर पे वगैरह पे डिपेंड करेगा, ठीक है, तो अगर आगे हम इसको डिस्कस करेंगे तो मैं आप लोगों को इसको और क्लियर तरीके से बता दूंगा, फिलहाल ये आप ध्यान में रखिएगा कि आपका एक आरसीसी बिल्डिंग के लिए और एक आपका ओवरहेड टैंक के लिए, सो ये सारे आप यूज कर सकते हो, ये वाले जो फैक्टर्स दिए होंगे देखिए अलग अलग शेप दिए हुए। नेक्स्ट टर्म इज योर एई, एई क्या है, इफेक्टिव फ्रंटल एरिया,
ठीक है, इफेक्टिव फ्रंटल एरिया क्या होता है? तो इफेक्टिव फ्रंटल एरिया इज नथिंग बट लेंथ परपेंडिकुलर टू द विंड अपॉन टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स इन दैट डायरेक्शन। ठीक है, सो आपको पहले तो निकालना लेंथ लेंथ परपेंडिकुलर टू विंड, जो विंड के डायरेक्शन में, जो विंड के परपेंडिकुलर जो लेंथ है विंडिंग की, वो आपको लेनी है, वो कितनी लेंथ है और टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स कितने उस डायरेक्शन में आप लेना। ठीक है, तो मान लीजिए आपका प्लान है, प्लान बिल्डिंग का प्लान है। प्लान मतलब समझ लेना कि ये इसका ए और ये इसका बी वाला पार्ट गिवन है। ठीक है, प्लान मतलब टॉप व्यू गिवन है, ये आपको छत दिख रही है मान लीजिए। ठीक है, और ये जो डॉट्स दिख रहे हैं कॉलम्स लगे हुए बीच बीच में, ये विंड की डायरेक्शन है। तो इसके विंड के परपेंडिकुलर कौन सी डायरेक्शन है? ऑफकोर्स ये वाली डायरेक्शन है। तो आप इसकी लेंथ निकाल लेंगे, तो लेट अस से ये 5 मीटर है, ये भी 5 मीटर है, 5 5 एंड 5, तो 1 2 3 4 5 है। तो आपको 5 into 5 is 5 meter into 5 length is your 25। ठीक है, 5 into 5 25, तो ये टोटल आगे 5 10 15 20 25, ये लेंथ हो गई आपकी परपेंडिकुलर टू द विंड, 25 ऊपर लिख लेंगे आप। टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स इन दैट डायरेक्शन, अब इस डायरेक्शन में कॉलम्स काउंट कर लीजिए कितने, 1 2 3 4 5 एंड 6, 6 कॉलम्स हैं। इसको आप ए को 25/6 कर लीजिएगा, सो दिस विल गिव यू 4.1 मीटर। सो मीटर स्क्वायर में इसको इसलिए लिख रहा हूँ बिकॉज ये एरिया है और ये पर मीटर लेंथ में बता रहा है 1 मीटर पे। ठीक है, सो ए विल बी इन योर मीटर स्क्वायर। सो यहाँ से आप लोग इस तरीके से आप लोग प्लान के थ्रू, प्लान में यूज करके आप लोग निकाल सकते हैं ए की वैल्यू। ठीक है, सो हेयर फॉर डिजाइन विंड फोर्स सी एफ आपको निकालना आ गया, ए निकालना आ गया, पी डी आपने ऑलरेडी इस फॉर्मूले से ऊपर से निकाला हुआ है। ठीक है, सो दीज आर ऑल द डिजाइन स्टेप्स कि कैसे हम लोगों को डिजाइन करनी है इस पे फाइंड। और तो ये आपका बेसिकली डिजाइन रहेगा, इसमें विंड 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 आपको विंड लोड्स कंसिडर करने होंगे तो कैसे करने हैं ये आप लोग तब देखेंगे। ठीक है, तो ये सारी की सारी डिजाइन हो जाएगी इस पे बेस्ड, एक न्यूमेरिकल है, ये सारे के सारे इसी डिजाइन प्रोसीजर पे बेस्ड रहेगा। ठीक है, तो इसका कुछ पार्ट, थोड़ा सा क्लास का टाइम अभी है तो मैं आधा कुछ पोर्शन इसका मैं अभी आपको बता देता हूँ, नेक्स्ट में आपको कल नेक्स्ट वाली क्लास में आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, सो या बेसिकली ऐसा करते हैं कि हम लोग पूरा क्वेश्चन जो है उसको कल नेक्स्ट लेक्चर में कर लेंगे, बट आप लोग ये कर सकते हैं कि यू कैन जस्ट टेक अ स्क्रीन शॉट ऑफ दिस एग्जाम्पल। ठीक है, और इसको आप थोड़ा सा ट्राई करने की कोशिश कीजिएगा, देखिए किस तरीके का क्वेश्चन हो सकता है। अ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग ऑफ 20 मीटर इंटू 30 मीटर, ये प्लान का डायमेंशन है, मतलब 20x30 का प्लान है। ठीक है, ये हाइट नहीं गिवन है इसमें, 20x30 प्लान है, हाइट ऑफ द बिल्डिंग इज 30 मीटर्स। ठीक है, हाइट 30 मीटर्स की है और ये जो डायमेंशन है 20x30 का है। ठीक है, तो प्लान जो डायमेंशन 20x30 मीटर्स का है, हाइट इज 30 मीटर्स ऑफ द बिल्डिंग, बे विड्थ इज 5 मीटर इन बोथ द डायरेक्शन, बे विड्थ मतलब ये आपकी जैसी हो गई, कॉलम टू कॉलम के सेंटर की डिस्टेंस है 5 मीटर यहाँ पर गिवन है और इस डायरेक्शन में 5 मीटर है, तो इन बोथ द डायरेक्शन लिखा 5 मीटर, तो कुछ इस तरीके का ही होगा, जैसे यहाँ पर 5 मीटर है, यहाँ पर 5 मीटर, सो वे विद आपको गिवन है। स्टोरी हाइट इज यूनिफॉर्म, ठीक है, स्टोरी हाइट आपको यूनिफॉर्म रखनी है, सेम रखनी है, मतलब ऑलमोस्ट जितने भी आप कंसिडर करेंगे। लोकेशन इज गिवन सूरत विच इज इन गुजरात ऑफकोर्स। ठीक है, तो ये क्वेश्चन सूरत पे आप लोग इसको चाहें तो मॉडिफाई करके अपने देहरादून या फिर अपने रीजन का जो भी आपको वहां से मिलेगा उससे आप इसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल वी आर टेकिंग सूरत एंड कैटेगरी इज ऑलरेडी गिवन 3, कैटेगरी 3 पे ये है, जैसे मैंने बताया आपको 4 कैटेगरीज हैं 1 2 3 एंड 4, सो दिस इज ऑलरेडी गिवन इन कैटेगरी 3, ये क्वेश्चन में मेंशन है। ठीक है, उसी तरीके से टोपोग्राफी जो है प्लेन विद अपवर्ड स्लोप लेस देन 3 डिग्री सेल्सियस, तो ये क्वेश्चन में गिवन है टोपोग्राफी जो हमने K3 निकाला था, उसमें हम लोगों ने देखा कि ये स्लोप जो है लेस देन 3 और ग्रेटर देन 3 का कॉन्सेप्ट था, ये लेस देन 3 बोल रहा है स्लोप। ठीक है, तो हम लोगों को वाला फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। एंड लाइफ ऑफ बिल्डिंग इज 100 ईयर्स, ठीक है, 100 ईयर्स के आपको डिजाइन करनी है, बिल्डिंग की लाइफ जो गिवन है 100 ईयर्स है। डिटरमाइन विंड लोड्स एक्टिंग ऑन इंटरनल फ्रेम एट नोडल नोड पॉइंट्स, नोड पॉइंट्स कौन से होते हैं, ये वाले पॉइंट्स पे, तो विंड जो होती है बेसिकली नोड पॉइंट्स पे ही लगती है। ठीक है, हम लोग विंड लोड नोड पॉइंट्स पे ही लेके चलते हैं, तो इस तरीके के ये पॉइंट्स आपको निकालने हैं कि कितना विंड लोड एक्ट करेगा इंटरनल फ्रेम एट नोड पॉइंट्स, एंड ड्रॉ द विंड प्रेशर डायग्राम आल्सो, सो यू हैव टू डिजाइन एंड ड्रॉ द विंड प्रेशर डायग्राम आल्सो, ये आप लोगों को डिजाइन करना। सो इस वाले क्वेश्चन में भी आप लोगों को यही करना पड़ेगा कि आप लोगों को स्टेप नंबर 1 2 एंड 3 तीनों फॉलो करने पड़ेंगे। ठीक है, स्टेप 1 2 और 3 आप लोग
जो मैं जैसे मैंने बताया थ्रू कोड, आप लोग उसको थोड़ा सा ट्राई कीजिएगा। डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड है, आप लोगों को बस इसकी इस वैल्यूज को लेके आपको कोड खोलना है। इस वीडियो को आप दोबारा से देखिएगा, आपको उस कोड को खोलिए और इस क्वेश्चन को थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, बिकॉज आपको कॉन्सेप्ट पता चल गया ऊपर कहाँ पर किस पेज पे क्या चीज गिवन है वो आपको मैंने बता दिया, हो जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। नहीं तो हम नेक्स्ट क्लास में, कल की जो हमारी क्लास है टुमारो, वी विल डिस्कस दिस क्वेश्चन। तो जो लोग कर लेंगे या फिर जो लोग इवन ट्राई भी करेंगे तो दैट वुड बी ग्रेट, वो लोग कीजिएगा इसको जरूर। मेरे ख्याल से सब लोग इसको ट्राई कीजिएगा, ठीक है, हो जाएगा ये क्वेश्चन। नहीं तो फिर हम लोग कल इसको डिस्कस करेंगे क्लास में, ठीक है। तो ये जो आज का लेक्चर हम लोगों का था, ये दिस वॉज ऑन योर विंड लोड कैलकुलेशन, राइट। सो कल यहीं से कंटिन्यू करेंगे आगे। So, but today we have seen the concept to find the wind load and to consider the wind load in the structures, right? कैसे स्ट्रक्चर पे, क्या कैसे बिल्डिंग पे, आरसी स्ट्रक्चर पे हम लोग विंड लोड को कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। आज हम लोगों ने कंसेप्ट देखे, कल एक न्यूमेरिकल हम लोग करके देखेंगे, ऐसा आप लोगों को ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी कि कैसे कोड का आपको यूज करना है, ठीक है। एंड आई विल बी पोस्टिंग दिस वीडियो एंड दैट कोड एज वेल इन योर गूगल क्लासरूम, सो दैट यू कैन रिवाइज इट एंड यू कैन सॉल्व दैट क्वेश्चन। कल की क्लास से पहले अगर आप वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो ठीक रहेगा आपको, ठीक है। सो आज की क्लास इतनी रखते हैं और विल सी यू टुमारो देन। ओके क्लास, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। आई होप आप लोगों ने अटेंडेंस मार्क कर दी होगी अपनी, नहीं किए तो 2-3 मिनट्स द सेशन इज ऑन, सो यू कैन मार्क योर अटेंडेंस, एल्स कर दिए तो यू कैन डिस्कनेक्ट। थैंक यू क्लास।